सो हेलो दोस्तों, बाबा टायर सर्विस में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों आपके लिए एक न्यू वीडियो लेके आए हैं। कुछ आपको सिखाना है, कुछ मैंने सीखना भी है। मुझे थोड़ा इसकी हेल्प देना कि दोस्तों ट्यूबलेस टायर है साइकिल का, जो हम रेड और रक्शे में डालते हैं, जो बाहर ढोते हैं मतलब। तो दोस्तों ये टायर है, टायर एकदम सही है बट थोड़ा सा क्रैक खा गया है। और ये क्रैक देखिए, ये है, ये कम से कम 5-6 इंची का क्रैक है। तो दोस्तों मेरे दिमाग में तो बस इतना है कि इसको जो फेविक्विक है इसको अच्छी तरह से इसको भर देंगे और ऊपर से इसकी टायर का भूजा डाल के इसको अच्छी तरह से बंद कर देंगे। अगर आपके पास कोई और इसका न्यू सोल्यूशन है तो आप मुझे बताइए कमेंट करके कि भाई इस टायर को इस तरीके से रिपेयर किया जा सकता है। मेरे पास एक सोल्यूशन और है, देखता हूँ कामयाब हुआ तो नेक्स्ट वीडियो शेयर करूँगा। धन्यवाद।